ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਮਸ਼ਹੂਰ ਪਿੰਡ ਸੰਸਾਰਪੁਰ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਵੱਸਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਓਲੰਪੀਅਨ ਖਿਡਾਰੀ ਹੋਏ ਹਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਭਾਰਤ ਦੀ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ। ਚੌਦਾਂ ਓਲੰਪਿਕ ਖਿਡਾਰੀ ਇੱਕ ਪਰਿਵਾਰ ਤੋਂ ਹਨ, ਇੱਕ ਸਟੇਟ ਹੈ ਔਰ 100 ਗਜ ਦੇ ਏਰੀਏ ਚੋਂ ਹਨ। ਟੇਕ ਅ ਟਰਨ ਫਰਮ ਜਲੰਧਰ ਕੈਂਟ ਐਂਡ ਆਫਟਰ 9 ਆਟ ਕਿਲੋਮੀਟਰਸ ਯੂ ਵਿਲ ਫਾਈਂਡ ਯੋਰਸੈਲਫ ਇਨ ਸੰਸਾਰਪੁਰ, ਅ ਵਿਲੇਜ ਦੈਟ ਔਨ ਦਾ ਫੇਸ ਲੁਕਸ ਲਾਈਕ ਐਨੀ ਅਦਰ ਇੰਡੀਅਨ ਵਿਲੇਜ ਬਟ ਇਨਸਾਈਡ ਹੋਲਡਸ ਅ ਮਿਸਟਰੀ ਆਫ ਇਟਸ ਓਨ, mystery of creating the Olympians for India. ek baar wahan commentator aaye to kehte unhone mitti ko uthaya aur chakha, kehte main dekhna chahta hu ki sansarpur ki mitti mein kya hai, kyun jahan se olympic khiladi hote hain. In an area of 100 yards, Sansarpur has given birth to 14 Olympic players, which comes out as a glorifying achievement for a village of 4,000 to 5,000. Out of the 14, 9 have played for India, 4 for Kenya, and 1 for Canada. ladka paida hota hai Sansarpur mein to uska muh jo hai जो जहाँ हॉकी ग्राउंड है, हिस्टोरिकल ग्राउंड है जहाँ से खिलाड़ी निकले हैं, तो माँ उधर मुँह करती थी कि मेरा बेटा भी उधी जैसा, उधम को उधी कहते थे, कि उधी जैसा बने, देश का नाम रोशन करे। उधी, नोन टू द वर्ल्ड एज सरदार उधम सिंह कुल्लर, प्राउडली रिप्रेजेंटेड इंडिया थ्राइस इन द ओलंपिक्स ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ 1952 to 1960। मैं उधम सिंह जी के बारे में, मेरा उनके साथ बहुत मेल हुआ और मुझे वो बहुत कुछ बताते थे, एक बात को बार बार बताते थे। उधम सिंह ऐसे खिलाड़ी हुए हैं कि जो कि 4 ओलंपिक खेले, 3 में गोल्ड और 1 में सिल्वर, 52 हेलसिंकी गोल्ड, 56 मेलबोर्न गोल्ड और 64 टोक्यो गोल्ड, और रोम की ओलंपिक में उनको सिल्वर मेडल मिला। Udham Singh remains one of the only 2 hockey players in the history of the game to have won 3 gold medals and 1 silver medal in the Olympic events. aur unke dil mein ek hi tamanna reh gayi thi jo ke mere sath hamesha baatein karte the ke itna hockey khelne ke baad bhi unko padam shri nahi mila. maine Indian Express mein ek article likha bhi tha ke Udham Singh life dedicated to Indian hockey, और लास्ट में मैंने लिखा था कि आर द पावर्स लिसनिंग। आर द पावर लिसनिंग, इन अ कंट्री वेयर ओनली क्रिकेट कंकर्स, इट्स नॉट अनयूजुअल टू फाइंड आउट दैट आर नेशनल गेम एंड इट्स प्लेयर्स आर नेग्लेक्टेड सेवरली। Udham Singh died in 2000, yearning for the 4th highest civilian award of the country, while others still struggle to make the cut for the Indian team amidst the conspiracies of the influential. kai bacche jo khelne wale hain unko aage kyon nahi aane dete. main Sansarpur mein 61 se reh raha hoon. main Jalandhar se isliye aaya tha, मेरी फेवरेट हॉकी थी जलंधर से, हमें इसलिए आया था हम हॉकी खेलने के लिए। आज वो हॉकी खेलने के लिए हमारे बच्चों ने हमारी मनोकामना पूरी की। मेरा लड़का 2000 सन में
सिंगापुर गोल्ड मेडल खेल के आया और मेरा भतीजा इंडिया की टीम में था, लेकिन जो ऊपर बंदे बैठे हैं इन्होंने उसको आगे नहीं आने दिया। उसका नंबर आया था, नाम आया था, ऑस्ट्रेलिया जा रहे थे। जब खाने का टाइम था उसका नाम था, टीवी पे देखा मैंने। उसके बाद जब एयरपोर्ट गए उसका नाम नहीं। मोहन सिंह इज वन ऑफ द फ्यू हु डेयर्स टू स्पीक द ट्रूथ ऑफ द पॉलिटिक्स इन हॉकी, while the rest have either taken the easy route to abroad or settled for the mediocrity of life. Jo mera bhatija tha wo Canada settle ho gaya, hockey chhod diya. Bachcho ke dil mein kitni practice karte hain, subah shaam idhar udhar jitne bhi match hote hain sab jaate hain, lekin jo upar baithe hain un bachcho ko aage nahi aane. Ek coach daily do time बच्चों को प्रैक्टिस कराता है, लेकिन सात मंजिल में बैठ के सिलेक्शन करते हैं। उनको क्या पता कौन सा बच्चा उसकी गेम अच्छी है, सब सिफारिश लेके जाते हैं। सब इन्होंने हॉकी का ना भी सोचा नहीं था, भी जॉब नहीं मिलेगा या कुछ नहीं होगा, अभी हॉकी था, हॉकी के साथ ही सब कुछ मिल जाएगा, लेकिन चलो नहीं है तो क्या कर सकते हैं अभी। Another name to this list is Swatinder Singh Panda, who has played for Pontesania Hockey Club in Italy and now resides in Hong Kong. वैसे बड़े हैं वो, नाम सतविंदर सिंह है उनका। वो भी पहले इधर भी सीसीएफसी और स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया की तरफ से भी खेले हैं, खालसा कॉलेज में खेले हैं, गनाने से यूनिवर्सिटी खेले हैं, इंडिया कैंप अटेंड किया उन्होंने। इधर कोई पर्पस नहीं बन रहा, इसलिए सर उधर से क्लब से उन्होंने रेफर किया उनको और उधर वो उनके पास। Walking in the streets of Sansarpur, we also came across a woman in her mid-80s who shared the memory of her late Olympian husband and everything that his love for the sport has left for her. Gold medal jite, arjuna award jite, ana kinna kinna matlab ithe unna ne laye hage medal, par medal hi matter reh gaya. हमारे गांव में ना ग्राउंड नहीं थी, ऐसे प्लाट जो हुआ तो उधर उधर ही करते रहते हैं, घर में भी हॉकी लेके इधर उन्होंने इधर करने, ऐसे जो पौड़ियाँ हमारी सीढ़ियाँ ना इसके ऊपर कर करके इधर प्रैक्टिस करते थे। तो फिर उदू बाद फिर ज़्यादा जो फिर ओलंपिक चल गए, गोल्ड मेडल जीते, बहुत कुछ किया उन्होंने, तब तो हम कह नहीं सकते कहीं कुछ ना, टोक्यो एशियन गेम वर्ल्ड कप है, बहुत कुछ किया है। इन्हें खेलन बारे से खेलन इन्ना कुछ किया उन्होंने, उन्होंने की दिता पेंड नूं की दिता, तुहानू की मिलिया, एक सानू ना कोई पेंशन मिली ना कोई वास्ता कोई सानू कुछ नहीं मिलिया। इदा नहीं हूँ असं सेंटर गौरमेंट नूं पहले लैटर लिख के ना करा के साइन करके दे के आए हैं, उन्होंने कहा भी असं तुहाडा हुण इह तुहाडा करांगे, ना इसदे स्टोर बनावांगे ना सोहणी ग्राउंड बना, सारा कुछ असं करांगे। हुण कहिंदे थे कि देखो जो करनगे तो देखांगे, हाले तो कोई पता नहीं हैगा। ना मैं हले पढ़ती सी जलंधर, तो जो इधर उधर जित के ओलंपिक जित के आए ना उपर मतलब खड़े बैठे इदा गड्डिया उत्ते है ना, तो उदो असं देखा ही बड़ा मतलब जुलूस है जुलूस का। उदो हले मेरी इंगेजमेंट नहीं सी हुई हैगी, उदा मेरे साडे रिश्तेदार चो लगते सी। इन अ विलेज वेयर मैरिज प्रपोजल्स वर एक्सेप्टेड फॉर द सेक ऑफ हॉकी, हू वुड हैव थॉट दैट समडे family of these players would have to knock on the doors of every government official for their pensions. Yadi itne ek gaon ke khiladi ikatthe hue hain, panch arjuna award hain, do padm shri hain, ginni book mein naam hai, ajit pal captain the 1975 world cup mein, तो मैं जहाँ कहूँगा कि इंडियन गवर्नमेंट को थोड़ा सा, क्योंकि हमारा कंटोनमेंट के साथ एरिया लगता है, क्या एक हॉकी के लिए एक हमारे को स्टेडियम नहीं बनवा के दे सकते? Everyone else may have lost hopes of any help from the government, but Sardar Popinder Singh still believes
in the power of his pen and his determination to regain the former glory of his village. कि दुनिया में इतने खिलाड़ी नहीं हुए कि जो तो मैं कहूँगा खान है जो हॉकी का संसारपुर हॉकी का घर है हॉकी का मक्का है हॉकी का बगीचा है तो इसको देने के लिए मैं कहूँगा कि फैसिलिटी जहाँ पर आप जैसे बताया है कि एक एकेडमी होनी चाहिए बच्चों को एजुकेशन मिले उनको अच्छी कोचिंग मिले उनको अच्छी डाइट मिले